हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सबका स्वागत है नवीन चिकना यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अभी अभी चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन ने क्लर्क और स्टेनो के लिए 22 दिसंबर को एग्जाम कंडक्ट करा लिया है और आप सभी को आंसर की में अपने अपने मार्क्स भी पता चल गया होगा। इसमें 40 मार्क्स दोनों पेपर्स में लेना अनिवार्य है, यानी कि कुल मिला के 80 मार्क्स तो आपके होने ही चाहिए। अच्छा, इसके बाद अब आते हैं, बात करते हैं टाइपिंग की। तो देखो, टाइपिंग के लिए हमने हरियाणा हाई कोर्ट और चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन दोनों के लिए एक ही कॉमन वीडियो बना दी है, क्योंकि बस फर्क है तो टाइपिंग स्पीड का है। बाकी सब कुछ दोनों में प्रोसीजर सेम है। इसमें सिर्फ 35 वर्ड की आपकी टाइपिंग होगी चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में, और जो हरियाणा हाई कोर्ट है उसमें साथ में आपका एक स्प्रेडशीट टेस्ट हो जाएगा एक्सेल का। बस ये डिफरेंस है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। अच्छा, तो ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग कि टाइपिंग के लिए कितने नंबर वालों को बुलाया जाएगा। तो सबसे पहली बात बता दूं, पिछली बार जो 3 लिस्ट लगी थी उनमें सिर्फ 3-3 गुना कैंडिडेट को बुलाया गया था, और चौथी में 80 या इससे ऊपर वाले लगभग सभी को बुला लिया गया था। तो देखो, इस बार सीधा 10 गुना बुलाया जा रहा है। तो आप ये मत सोचना कि 4 बार लिस्ट लगेगी, 5 बार लगेगी, क्योंकि सीधे पहले बार में ही 10 गुना बुलाया जा रहा है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि शायद इसमें 2 लिस्ट लग सकती है, मैक्सिमम 3, 4 के तो चांस ही नहीं बनते। इसके बाद हम बात करते हैं कि आपकी टाइपिंग कैसे होगी। तो देखो, पिछली बार जो आपका एग्जाम लिया था वो SSC ने लिया था, यानी कि ये वही एजेंसी है जो हमारा हरियाणा हाई कोर्ट का एग्जाम लेती है। और पिछली बार इन्होंने जो टाइपिंग करवाई थी वो पेज दिया था आपको, और वो देख के और MS वर्ड या जो इनका सॉफ्टवेयर होता है उसमें आपको टाइप करना था। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि इसमें एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए। तो आइए अभी हम बात करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो है, इसमें आपके स्ट्रोक्स गिने जाते हैं, और स्ट्रोक्स जो होता है वो लगभग हर जगह, क्योंकि मैंने देखा है अभी पीछे कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की टाइपिंग हुई थी और मैंने वो टाइपिंग दी भी थी, तो उसमें भी 5 स्ट्रोक्स का एक वर्ड माना गया था। और कई बार स्पेस को स्ट्रोक्स में काउंट करते हैं, कई बार स्पेस को स्ट्रोक्स में काउंट नहीं करते हैं। तो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में तो स्पेस को स्ट्रोक्स में काउंट नहीं किया गया था। अब देखिए, हम बात करते हैं कि आपकी स्पीड आएगी कैसे। मान लीजिए आपने 10 मिनट में 2400 स्ट्रोक्स दबाए। अब 2400 को अब 5 से डिवाइड कर दीजिए, ये आपके हो गए वर्ड, और अब उसको आप फिर 10 से डिवाइड कर दीजिए, वो आपकी आ गई स्पीड, वर्ड पर मिनट। 10 मिनट में जो आपकी स्पीड आई है, अब वो मान लीजिए आपकी 48 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड आ गई। अब आपने इसमें 10 मिस्टेक्स कर रखी है, तो मिस्टेक्स जो है वो आपकी वर्ड पर मिनट में से घटा देंगे। तो 48 में से अगर हम 10 हमारी मिस्टेक्स घटा देते हैं तो 38 वर्ड पर मिनट की हमारी स्पीड आ जाती है। दूसरी बात यह है कि आप लोग पूछ रहे थे कि इसमें एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए। तो देखिए, एक्यूरेसी की तो बात है ऐसी कि कई बार मेंशन कर देते हैं कि जनरल को 96% एक्यूरेसी होनी चाहिए, ओबीसी अदर्स को 93, लेकिन अगर ऐसा कहीं मेंशन नहीं होता है तो हमको तो सिर्फ नेट स्पीड निकालनी होती है बस, और कुछ ही नहीं है। अब देखा जाए हरियाणा हाईकोर्ट की बात कर लेते हैं। इसमें पिछली बार भी ऐसा ही था कि एक्यूरेसी की कोई डिमांड नहीं है। मान लीजिए आपने वर्ड टाइप करे 38, आपकी स्पीड आ गई 38 वर्ड पर मिनट की। अब इसमें से आपने जो गलतियां कर दी वो आपकी मान लीजिए 3 है, तो 3 इसमें से घटा देंगे, आपकी नेट 35 आ गई। अगर आपने ग्रोस स्पीड निकाली है 40 वर्ड पर मिनट की, और अगर आपकी मान लीजिए उसमें 11 मिस्टेक्स हो जाती है, तो आप फेल हो जाते हैं, क्योंकि आपकी स्पीड आती है 29 वर्ड पर मिनट की। और जहां तक मेरा विचार है वो ऐसा ही इस बार चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में होगा। इसमें भी हूबहू यही फॉर्मूला है, आपसे गलतियां कितनी भी करें, लेकिन जो आपकी नेट स्पीड है वो 100% एक्यूरेट 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। मान लीजिए आपने 50 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग कर दी, और उस हिसाब से आपने मिस्टेक्स कर रखी है उसमें टोटल 14, आपकी स्पीड आ गई
36 वर्ड पर मिनट आप इसमें क्वालिफाई कर जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपने 40 वर्ड की ग्रोथ स्पीड कर रखी है और उसमें अगर हमने मान लीजिए 6 मिस्टेक कर दी, अब हम जैसे ही घटाते हैं 6 मिस्टेक इसमें से, तो हमारी स्पीड क्या निकल के आती है, वो निकल के आती है 34 की। आप फेल हो जाओगे इसमें। तो ये कॉमन सी बातें थी टाइपिंग की। और दूसरी बात हम आपको बता देते हैं, क्योंकि हरियाणा हाईकोर्ट में तो डेफिनेटली 101%, क्योंकि एजेंसी भी वही है, आपको पेज दिया जाएगा, आपको पेज पे देख के टाइपिंग करनी है। फॉर्मूला यही रहने वाला है, क्योंकि पिछली बार भी यही था, इस बार भी यही रहने वाला है। और अगर हम बात करें चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की, तो इसमें देखिए एजेंसी चेंज हो चुकी है। बस ज्यादा से ज्यादा होएगा तो मेरे अकॉर्डिंग इतना फर्क हो सकता है कि आपको पेज की जगह ऑन स्क्रीन करवा लें, लेकिन ये चांस बहुत कम है कि ऑन स्क्रीन करवा लें। आप अपनी तैयारी इस प्रकार से कर लिए। तो मैं तो आपसे इतना ही कहूंगा, आप डेली कम से कम 2 घंटे प्रैक्टिस करिए और उसमें एक पेज ले लीजिए आप, यानी कि सबसे बेस्ट रहेगा कोई एक इंग्लिश की बुक उठा लीजिए, उसको देखिए और MS वर्ड में आप उसको टाइप करिए। और एक आप टाइपिंग मास्टर, टाइपिंग ट्यूटर, जो भी आपको अच्छा लगता है उसके ऊपर टाइपिंग करिए। इससे क्या होएगा कि आपका दोनों पे में से, चाहे वो पेज पे करवा लें या आपकी ऑन स्क्रीन करवा लें, आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं रहेगी। एक आपका डाउट था कि अगर हम किसी को वर्ड को लिखने के बाद और बैक स्पेस से उसको ठीक कर लेते हैं तो क्या एरर काउंट होगा? नहीं। अगर आपने स्पेस देने, वर्ड को लिखकर स्पेस देने से पहले उसको बैक स्पेस दबा के सही कर लिया तो ठीक है, वरना आप स्पेस देने के बाद शायद ही उसको ठीक कर पाए। ज्यादातर में यही होता है कि एक बार लिखने के बाद अगर हमने स्पेस दे दिया तो हम उसको ठीक नहीं कर पाएंगे। तो मेरे ख्याल से आपके लगभग सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे टाइपिंग से रिलेटेड। तो और एक चीज और, आप है ना ज्यादा सॉफ्ट कीबोर्ड पे टाइपिंग मत करना, क्योंकि बाद में जब वहां पे जो कीबोर्ड मिलते हैं, बहुत ही कम चांस है कि आपको अच्छी क्वालिटी के कीबोर्ड मिलेंगे। लगभग वहां पे वही 200, 250, 300 रुपए तक के कीबोर्ड मिलते हैं। क्योंकि मैंने घर पे जब टाइपिंग करी थी कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के लिए, तो मैंने SP के कीबोर्ड पे टाइपिंग करी थी और वो कीबोर्ड लगभग 700, 800 रुपए का कीबोर्ड था। लेकिन जब हम वहां पे गए तो हमें वही 200, 250 रुपए वाला कीबोर्ड मिला। अब घर पे स्पीड आती थी 37 वर्ड, वहां पे जाके आई 32 वर्ड। तो वही बोल रहा हूँ कि आप एक कीबोर्ड पे टाइपिंग ना करें, चेंज करके करें, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आ रही। और रही बात रिजल्ट की, तो देखिए अभी इन्होंने है ना इसमें सिर्फ आंसर की जारी की है, इसके बाद हमारी रिवाइज्ड आंसर की आएगी। अगर देखें तो प्रोसेस काफी फास्ट है। इन्होंने 2 महीने में एग्जाम कंडक्ट करवा लिया, पिछली बार इन्होंने 5 से 6 महीने लगाए थे। तो आंसर की भी बहुत जल्दी जारी कर दी। अब उम्मीद है कि जनवरी के फर्स्ट वीक तक शायद ये रिवाइज्ड आंसर की या सेकंड वीक तक रिवाइज्ड आंसर की जारी कर दे, और उसके बाद जनवरी में ही आपका रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएगा। और उसके बाद पूरी संभावना है कि फरवरी में आपकी टाइपिंग करवा ली जाए। और हरियाणा हाईकोर्ट के तो पहले ही आंसर की रिवाइज्ड वाली भी आ चुकी है, और इसके पूरे चांस है कि जनवरी में आपका रिजल्ट आ जाए और फरवरी में आपकी टाइपिंग करवा ली जाए। तो ये कुछ संभावनाएं थी जो हमने आपके साथ शेयर की। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और औरों के साथ शेयर करें, ताकि औरों को भी इसका बेनिफिट मिल सके। धन्यवाद।